नमस्कार दोस्तों। कई बार ऐसा पेशेंट आता है, बताता है कि उसको ऐसा फील होता है कि उसके गले में कोई चीज़ फंसी हुई है या उसको लगता है कि इस एरिया में कोई बाहरी पदार्थ जाके फंस गया है या उसको हमेशा लगता है कि गले में कुछ ना कुछ फंसा हुआ है। यदि ऐसा कोई फील होता है उसको गले में कि कुछ फंसा हुआ है, तो ऐसी कंडीशन के लिए होम्योपैथी में वेरी इफेक्टिव मेडिसिन है एरेलिया रेसिमोसा, जिसकी 200 पावर दिन में एक बार देना है। कुछ टाइम तक देंगे तो जिसको सेंसेशन हो रहा है फॉरेन बॉडी का, थ्रोट में, गले में जो बाहरी मटेरियल फंसा हुआ ऐसा फील हो रहा है, वो हमेशा के लिए उसे खत्म हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों।